दोस्तों, सभी देशों की आर्मी अपने कुत्तों को रिटायरमेंट होने के बाद उनको गोली से उड़ा देते हैं, लेकिन इंडियन आर्मी ऐसा नहीं करती। आखिर ऐसा क्यों, आइए जानते हैं। दरअसल दूसरे देशों की आर्मी ऐसा इसलिए करती है कि ये कुत्ते गलत आदमी के हाथ ना लग जाए, क्योंकि ये कुत्ते बहुत ट्रेंड होते हैं और इनको बहुत सारी खुफिया जानकारी भी होती है। ये किसी गलत लोगों के हाथों में लग जाते हैं तो वो लोग राज जानकर हमला भी कर सकते हैं। यही कारण है दूसरे देश की आर्मी अपने कुत्तों को मार देते हैं, लेकिन इंडियन आर्मी के लोग ऐसा नहीं करते। वो रिटायरमेंट होने के बाद अपने कुत्ते को घर ले जाते हैं और उनका पालन पोषण करते हैं, क्योंकि वो अपने वफादार कुत्ते से बहुत प्यार करते हैं और उन्हें हरगिज भी खोना नहीं चाहते।